नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक नॉलेज चैनल में। आज हम आपको बताएंगे बटुक भैरव कवच का पाठ क्यों करना चाहिए इस बारे में। आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारे चैनल के नए नए अपडेट्स मिलते रहें। कालाष्टमी के दिन भगवान काल भैरव की पूजा की जाती है। इस दिन भगवान काल भैरव की पूजा पूरे विधि विधान के साथ की जानी चाहिए। इससे भगवान प्रसन्न हो जाते हैं। पूजा करते समय व्यक्ति को मंत्रों का जाप करना चाहिए, साथ ही आरती भी करनी चाहिए। इसके अलावा काल भैरव की पूजा करते समय बटुक भैरव कवच का भी पाठ करना चाहिए। अगर ऐसा किया जाए तो व्यक्ति को मनचाही सिद्धियां प्राप्त होती हैं। कालाष्टमी का महत्व। कालाष्टमी के दिन रात के समय अगर जागरण किया जाए तो व्यक्ति को शुभ फलों की प्राप्ति होती है। साथ ही व्रत के पुण्य में भी वृद्धि होती है। काल भैरव का वाहन कुत्ता है। ऐसे में इस दिन कुत्तों को अगर खाना खिलाया जाए तो यह बेहद शुभ होता है। कहा जाता है कि ऐसा करने से काल भैरव जी प्रसन्न होते हैं। भक्तों का ऐसा मानना है कि भैरव अष्टमी का व्रत करने से उनके पाप धुल जाएंगे और वे मृत्यु के भय से भी मुक्त हो जाएंगे। ये थी जानकारी कि कालाष्टमी का महत्व क्या है और इस दिन बटुक भैरव कवच क्यों करना चाहिए इस बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। धन्यवाद।